हमारा अकीदा ये है, बारिश का, धूप का, सूरज का, चाँद का और हम तमाम का, जन्नत का, दोज़ख का, हर चीज़ का बनाने वाला एक अल्लाह है। इसको हम पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, कोई इलाह नहीं, कोई खालिक नहीं, कोई मालिक नहीं। वही एक अल्लाह है जो सबको पैदा करता